ये एनर्जी ड्रिंक है या फिर कफ सिरप को भर के दे रहे हैं। आज मैं मॉल आया था क्योंकि इसको खरीदने हैं डिग्गी भर के ढेर सारे स्नैक्स, और मेरे को वहाँ पे हेल के साथ ही कैंपा की एनर्जी ड्रिंक भी पड़ी दिखी, तो मैंने सोचा इन दोनों को उठा के घर ले चलता हूँ। तो सबसे पहले तो मैंने हेल को डाला ग्लास में, इसका कलर वही नॉर्मल है, देखने में बियर जैसा। जिसके बाद मैंने डाला कैंपा की एनर्जी ड्रिंक को, और ये तो उससे ज्यादा गाड़ी लग रही है देखने में। और भाई वो 50 की थी और ये 30 की है, लेकिन क्या टेस्ट बढ़िया होगा? हेल का तो अपना नॉर्मल टेस्ट है जैसा होता है, पी के एनर्जी आ गई। लेकिन भाई मैंने जैसे ही कैंपा पीना सारा मूड खराब हो गया, क्योंकि ऐसा लग रहा था जैसे कफ सिरप पी रहा हूँ। तो भाई 30 रुपए इस पे लगाने से अच्छा मैं कम क्वांटिटी वाली 50 रुपए की हेल ले लूंगा, कम से कम मेरे मुंह का स्वाद तो खराब नहीं होगा। बाकी मैं अगला किसका क्लाउड किचन रिव्यू करूँ कमेंट में बताओ, या फिर डीएम भी कर सकते हो।